सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय चैनल सबसे हटके। गाइस, आज की वीडियो होने वाली इमेजिन, इसमें इमेज दिखाई जाएंगी अलग अलग। जैसे आप देख सकते हो स्क्रीन पे, ये एक फूल है जो बच्चे का फेस लग रहा है। लाल कलर के बाल है, नीचे बच्चा बैठा हुआ है, लेकिन ये फूल है। ऐसी इंटरेस्टिंग फ़ोटो दिखाएंगे आपको, वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और गाइस, ये एक पत्ते पे जो कबूतर का फेस दिख रहा है, ये कबूतर का फेस नहीं, कबूतर की पोटी है। कबूतर ने अपना फेस बना दिया है। ये एक ड्रैगन ज़मीन में से निकल रहा है, लग तो ऐसा रहा है, लेकिन ये एक पेड़ है जो कि ज़मीन से आधा टूटा हुआ है। ये ड्रैगन हेड लग रहा है, लेकिन ड्रैगन नहीं है, ये पेड़ की ही वो एक लकड़ी है, एक सूखी लकड़ी है कह सकते हो। ये डायनासोरस लग रहा है, टी-रेक्स, लेकिन टी-रेक्स नहीं है, कैक्टस का पेड़ है। किसी रेगिस्तान में हो जाते हैं कैक्टस। ये देखो गाइस, ये चिड़िया लग रही है, लेकिन ये चिड़िया नहीं है, एक फूल है। देखो ये कुत्ते को देखो, कुत्ता अपने खाने की चीज़ को देख रहा है, जो खाना है उसका भी फेस कुत्ते के जैसा है। अरे यार, ये इसको किसने डरा दिया? शिमला मिर्च को कितनी तेज चीख रही है। ये देखो शिमला मिर्च चीख रही है, मुझे तो ऐसा लग रहा है शिमला मिर्च चिल्ला रही है, फिर इसके अंदर रखी किसी को शोर बुला रही है। ये टिड्डे के पेट पे आपको भी लग रहा होगा कि शेर ने चश्मा पहन रखा है। जैसे टिड्डा शीशे पे बैठा है और उसने चश्मा पहन रखा है शेर ने। ये आप देख सकते हैं, कुत्ता लग रहा है, लेकिन कुत्ता नहीं है। इसको बोलते हैं दाग अच्छे हैं। ये ज़मीन पे पड़ी हुई कॉफ़ी का दाग है। ये एक एलियन लग रहा है, लेकिन ये लकड़ी पे शेप में कटा हुआ, लकड़ी के अंदर है, लकड़ी की बनावट है ऐसी। डिज़ाइन देखो, ओए इतना बड़ा छिपकली, ये पहाड़ पे चढ़ रही है। पर ये छिपकली नहीं है, तो एक बर्फ़ का है, बर्फीला पहाड़ है, ऊपर बर्फ़ पड़ी हुई है। अरे हाथी को किसने बिठा दिया कप में? हाथी नहीं है दोस्तों, ये एक खाने की जो है बर्गर जैसा होता है, आप देख सकते हो। ओहो, ये कुछ खा रहा है, शेर खा रहा है क्या सूरज को? नहीं नहीं दोस्तों, ये पहाड़ है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई खा रहा है सूरज को। ये घोंगा, इस घोंगे को कौन खाएगा? लगता है सब खाते होंगे। ये अंडा है, घोंगे का शेप में आ गया, जैसे घोंगा होता है, लेकिन ये अंडा है। अरे वाह, ये देखो दोस्तों, ये एक लेडीज लग रही है संतरे के अंदर। लेडीज हाथ ऊपर करके, देखिए संतरे के शेप में है। अरे ये बिल्ली डूब गई है क्या कॉफ़ी में? दोस्तों देखो, झाग हैं कॉफ़ी के, जो बिल्ली का शेप ले लिया, बिल्ली की शक्ल का, जैसे बिल्ली का फेस है। ये एक इंसान का फेस ले लिया है बर्फीले पहाड़ की छाँव ने, देख सकते हो आप। ये छाया है जो कि फेस है। ये लकड़ी का एक फेस, लकड़ी है जो कि कुत्ते का फेस लग रहा है, जैसे कुत्ता है, साइड में देख रहा है, लेकिन ये कुत्ता नहीं, लकड़ी है एक। आप छड़ी देख सकते हो। वाह, कुत्ते ने बढ़िया टैटू बनाया है। आप कुत्ते के चेस्ट पे देखो दोस्तों, चेस्ट पे कुत्ते का ही फेस बना हुआ है। और ये तो दीवार को देख के डर रहा है। दीवार पे भी कुत्ता इसको देख रहा है, लेकिन वो कुत्ता जो दीवार पे, वो लकड़ी की डिज़ाइन है ऐसी, कोई कुत्ता नहीं बना हुआ। अरे यार, ये पानी में किसको डुबो दिया है? पानी नहीं है, ये तो कोई पीने का शरबत वगैरह जैसा लग रहा है। फेस बन रहा है, वो बर्फ़ पड़ी है, कोई डूबा नहीं है। अरे ये रोटी कुत्ते की जैसी बना दी है, कुत्ते का फेस के टाइप में रोटी बनाई है, तंदूरी, आप देख सकते हो। बहुत बढ़िया। अरे यार, ये क्यों हंस रहे हैं जूते? आपको भी लग रहा होगा जूते हंस रहे हैं। अगर इसे ध्यान से देखें, ऐसा लग रहा है जूते बड़ी तेज़ तेज़ हंस रहे हैं। अरे भाई, ये कछुए हैं, तो जो नीचे आप रिफ्लेक्शन देख सकते हो शीशे में, जो कि दाढ़ी और मूंछ, ऐसा लग रहा है जैसे पगड़ी बांध रखी है नीचे दाढ़ी मूंछ में। अरे वाह, ये देखो दोस्तों, अपने दोस्तों से मिलने जा रहा है एक ट्रैक्टर्स पेड़ पे चढ़ के। ऐसा लग रहा है जैसे कोई चढ़ के जा रहा है पहाड़ पे, लेकिन एक ट्रैक्टर्स है ये। और ये इतने सारे क्यों चिल्ला रहे हैं एक साइड में देख के? ये कैन है दोस्तों, जो कि ऐसा लग रहा है जैसे चिल्ला रहे हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताना आपको कौन सा पिक्चर अच्छा लगा, कौन सा फ़ोटो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।